ये जनाब आप क्लाउड्स में इसका नज़ारा लें। ये मेन एंट्रेंस, बहुत ही प्यारा व्यू है, ब्लैक क्लाउड्स हैं, रोड मार्किंग बड़ी नुमाया नज़र आ रही है, चमक रही है। ये फैसल टावर है जिसमें आज हम किस्त जमा कराने भी जाएंगे, लेकिन मेन चीज़ आप इस मौसम के साथ इसका नज़ारा लें। लो जी, पार्किंग अंदर फिल हो गई है। ये सामने जो बिल्डिंग है ये है रेड सन वालों की। पार्किंग हमें आज बाहर ही मिल रही है।